देखिए मेरे दोस्त, मैं ना आपको भेड़ें चला फिरा के दिखा रहा हूँ। माशाल्लाह बहुत ही ज़बरदस्त हैवी क्वालिटी की भेड़ें हैं। देखिए मेरे दोस्त, आपको बहुत ही ज़बरदस्त चीज़ मैं आपको हमेशा बिस्मिल्लाह को फार्म से नई लाट में आपको दिखाता हूँ। ये भेड़ें जो है माशाल्लाह बहुत ही ज़बरदस्त, अगर बिज़नेस करना चाहते हैं, कारोबार करना चाहते हैं ना, सबसे बेस्ट है ये। सबसे पहले नंबर पे आते हैं ये जो भेड़े हैं ना, ये बहुत ही ज़बरदस्त है, अच्छी क्वालिटी वाले भेड़े हैं। आप भेड़े के से काम स्टार्ट करें, इंशाल्लाह आपकी सोच से भी ज़्यादा फ़ायदा होगा, मुनाफा होगा। साल में 2 बार बच्चे देते हैं मेरे दोस्त, साल में 2 बार। आप खुद सोचें कितना फ़ायदा होगा। 2-2, 3-3, 4-4 बच्चे देने वाले भेड़े, इसमें बहुत ही इजाफा होता है। मैं तो अपने दोस्तों को यही गुजारिश करता हूँ, अगर बिज़नेस करना तो आप भेड़े से शुरू करें, इंशाल्लाह आपको बहुत ही फ़ायदा होगा। ये बच्चे भी आपको उस ये भेड़ों के साथ मिल गए, इनका कोई पैसे नहीं होंगे, और रेट जो होगा बिल्कुल मुनासिब, आपकी सोच से भी ज़्यादा मुनासिब होगा। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ मेरे तमाम दोस्त खैर खैरियत से होंगे। मोहम्मद यूसुफ बात करूँ बिस्मिल्लाह गोट फार्म और डेरा गाजी खां से। सबसे पहले मैं अपने दोस्तों का, भाइयों का शुक्रिया अदा करता हूँ दिल से, जो मेरे दोस्त, मेरे भाई मेरी वीडियो और दिलचस्पी से देखते हैं। तमाम अपने भाइयों का दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ। आज मेरे दोस्त, मैं आपकी फरमाइश की मैं आपको एक मुंदरी भेड़ें दिखा रहा हूँ। बहुत ही ज़बरदस्त और अच्छी क्वालिटी वाली भेड़ें मैं आपको दिखा रहा हूँ। बहुत भी एपी आउट क्लास नस्ल में आपको दिखा रहा हूँ। काफ़ी दोस्त के मुझे काले मिल रहे थे, मैसेज आ रहे थे, यूसुफ भाई आप भेड़ें की वीडियो नहीं लगा रहे, भेड़ें की दिखाएं हमें। आज मैं आपको भेड़ें दिखा रहा हूँ माशाल्लाह, बहुत भी एपी आउट क्लास नस्ल में आपको दिखा रहा हूँ। वीडियो मेरी पूरी वीडियो को चलानी है, इंशाल्लाह तफसील से मैं ये सब कुछ आपको दिखाऊंगा और इनकी प्राइस वगैरह भी बताऊंगा, चला फिरा के भी दिखाऊंगा ये किस सूरत में है, और टोटल तादाद भी, सारा कुछ मैं आपको इसी वीडियो में आपको बताने लगा हूँ। अगर आपने हमारा यूट्यूब चैनल बिस्मिल्लाह गोट फार्म अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया और यूट्यूब चैनल आप सब्सक्राइब करें, हमारे सब्सक्राइबर बने, साथ ही घंटे और प्रेस करें तक मज़ेदार वीडियो मैं अपने दोस्तों को दिलचस्पी से दिखाता रहूँ मेरे दोस्त। और टोटल ये तादाद में जो जानवर आ रहे हैं ना, ये टोटल हैं 30 जानवर हैं। 30 जानवर हैं, इसमें बच्चों वाली जो है ना वो 2 बच्चों वाली हैं, एक के नीचे एक बच्चा है, एक के नीचे 2 बच्चे हैं। एक इसमें ये मुंद्रा भी हमने शामिल किया हुआ, बहुत ज़बरदस्त अच्छी लाट में आप लोगों को दिखा दिया है मेरे दोस्त। ये मज़े की बात ये है, ऑल पूरा पाकिस्तान में आप आसानी के साथ आप पाल सकते हैं। बिज़नेस करना चाहते हैं आप मुंदरी भेड़ों से बिज़नेस करें, क्यों ये सर्दी गर्मी भूख प्यास सब कुछ ये बर्दाश्त करती है भी सबके सब परमानेंट है मेरे दोस्त, बहुत ही ज़बरदस्त है। नकोड़ा और फेस और इनके आप देख लें, ये देखें आप इनका नको फेस देखें मेरे भाई, बहुत ही ज़बरदस्त अच्छी क्वालिटी वाली है। भूखे हैं, अभी तक इनको खिलाया पिलाया कुछ नहीं है। चीज़ इसमें एक से बढ़कर एक है। अगर आप मुंदरी भेड़ें लेना चाहते हैं, सीधा बिस्मिल्लाह गोट फार्म पे आएँ, अपना टाइम मत ज़ाय करें, आप सीधा से डायरेक्ट बिस्मिल्लाह गोट फार्म पे आएँ, आपको तमाम क्वालिटी का आपको जानवर मिलेंगे। मुंदरी भेड़ें भी मिलेंगे, मुंदरे भी मिलेंगे, हर तरह के आपको जानवर मिलेंगे। इनका जो है ना मेरे तो पहला सुबह दूसरा सुबह, इसमें कोई बड़ी बेर नहीं है, पहले सुबह दूसरे सुबह माली है। तमाम की तमाम माशाल्लाह अच्छी क्वालिटी वाले, ये देखें आप चीज़ इसमें एक से बढ़ के प्योर अच्छी क्वालिटी वाली मेरे दोस्त, यही मुंदरी भेड़ें होती हैं। अगर आप इससे काम लेना चाहते हैं काम भी ले सकते हैं। अगर आप पूरी लाट उठाना चाहते हैं, पूरी लाट का रेट इंशाल्लाह इंतहाई मुनासिब मैं आपको दूंगा, आपकी सोच से भी ज़्यादा मुनासिब दूंगा। ये चीज़ आप चेक करें मेरे, असल क्वालिटी यही होती है। ये ना नुकसानी जानवर है ये। अगर आप बाग में, आपको अगर आपके पास बाग भी है ना, बाग में छोड़ना चाहते हैं आप बिल्कुल बाग में छोड़ देते हैं, बाग को नुकसान नहीं पहुंचाएंगे। ये सिर्फ ये नीचे जो घास वगैरह होता है वो खाती है, लेकिन नुकसान जानवर ये नहीं है। और माशाल्लाह चीज़ भी बहुत ही ज़बरदस्त है। देखें हम पट्ठे खिला रहे हैं, ये सर्दी जितना भी हो ना ये बर्दाश्त करते हैं, गर्मी सर्दी सब कुछ ये बर्दाश्त करती है। ऐसी क्वालिटी मेरे दोस्त बहुत ही ज़बरदस्त अच्छी क्वालिटी होती है। हमारी लोकेशन डेरा गाजी खान है और जामपुर रोड पुलशेरा बिस्मिल्लाह गोट फार्म। चीज़ ये देखें माशाल्लाह, बहुत ही मोटी ताज़ी भेड़ें और डबल हड्डी वाली भेड़ें हैं माशाल्लाह, बहुत ही ज़बरदस्त है। तारीफ़ करने की ज़रूरत नहीं, अपनी मिसाल आप खुद ही बहुत हाई लेंथ ग्रोथ करने वाली बजाय 2-2, 3-3, 4-4 बच्चे देने वाली भेड़ें हैं। बहुत मुश्किल के साथ मैं अपने दोस्तों के लिए लाट बनाई है, और लाट मैंने आपके लिए जो बनाई है बहुत ही स्पेशल मैंने लाट बनाई है माशाल्लाह, बहुत अच्छी लाट है। ये मुंद्रा भी आप देखें बहुत ही ज़बरदस्त अच्छा हमने छोड़ा हुआ है।
अगर आप किसी भी नस्ल के लिए जानवर लेना चाहते हैं, बकरियां लेना चाहें या मुंदरे लेना चाहें, बच्चे लेना चाहें, हर तरह के अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास जानवर मौजूद हैं। इंशाल्लाह आपको मिलेंगे, तमाम क्वालिटी आपको मिलेगी। ऊपर मेरे नंबर मौजूद है स्क्रीन के ऊपर, आप इन नंबर पर कॉल व्हाट्सअप करें। अगर आप 2 लें, 4 लें, 5 लें, आप मुझे व्हाट्सअप करें, आपको 2, 4, 5 भी मिलेंगी। उनकी भी मैं आपको अलग से वीडियो बना के सेंड करूँगा। और अगर 2, 4 लेना चाहते हैं, उनकी प्राइस जो कि मेरे तो वो मुख्तलिफ होगी, अलग होगी। अगर लाट की लाट आप उठाना चाहते हैं, लाट की जो प्राइस होगी एक ही होगी। चीज़ आप ये देख लें, टोटल जो है मेरे दोस्त नाग जो है ना ये है 30 हैं, और एक इसमें मुंद्रा है और मेल है, बाकी तमाम के तमाम फीमेल हैं। यह चीज़ आप देख लें माशाल्लाह अच्छी क्वालिटी वाली हर भेड़ इसमें एक से बढ़ कर अपनी मर्ज़ी की आप चीज़ भी ले सकते हैं, चॉइस भी कर सकते हैं। अगर लाट की लाट लेना इंशाल्लाह मैं आपको मुनासिब दूँगा। हर भेड़ इसमें एक से बढ़ कर कोई इसमें हल्की माड़ी भेड़ नहीं है। ये चीज़ आप ये देख लें माशाल्लाह। और ये मुंदरे होते हैं माशाल्लाह बहुत ही ज़बरदस्त अच्छी क्वालिटी वाले होते हैं। ऐसे वरना कोई नहीं दिखाता, आप पूरा नेट करूँ घूम लें आपको ऐसी चीज़ नहीं मिलेगी आपको, जैसे मैं ये चीज़ आपको ये दिखा रहा हूँ। चलते फिरते घास वगैरह भी खिला के मैंने आपको चक्कर है। मैं आपको इनकी प्राइस बताता हूँ। प्राइस जो होगी ना आपकी सोच से भी ज़्यादा मुनासिब अच्छी प्राइस होगी, इंशाल्लाह आपका दिल खुश होगा। मैं इनकी प्राइस मेरे दोस्त मैं आपको बता रहा हूँ, इनकी जो प्राइस होगी ना वो सिर्फ होगी 28,000। 28,000 के हिसाब से मैं आपको लाट के हिसाब से दूँगा। अगर इसमें अलग अलग लेना चाहते हैं उनका रेट अलग होगा, एक नहीं होगा। अगर आपने हमारा यूट्यूब चैनल बिस्मिल्लाह गोट फार्म सब्सक्राइब नहीं किया हुआ, आप सब्सक्राइब करें, साथ ही घंटे को प्रेस करें ताकि मज़ेदार वीडियो मैं अपने दोस्तों को दिलचस्पी से दिखाता रहूँ। ठीक है मेरे भाई, हमें दीजिए इजाज़त। ओके, अल्लाह हाफिज़।